अब आपको ढोल को सुर में लाने का तरीका बताएंगे। बेस वाली साइड और सुर वाली साइड दोनों का तरीका, ये रिपेयरिंग का बेस्ट तरीका है। अगर आप वीडियो स्किप करेंगे तो आपको कोई भी बात समझ नहीं आएगी। पूरी वीडियो देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें क्लासिकल टीवी बाय गुलाम अली, और बेल आइकॉन भी दबा दें। अगर आपकी कान ढीली होगी तो आपका ढोल सुर में नहीं होगा। अगर कान टाइट होगी तो उतना ज्यादा सुर होगा। ये गौर से देखते रहे इसे। जब आपने गांठ मारनी है तो दांतों के साथ खींच लेना है जोर से, ढीला नहीं छोड़ना, और एक हाथ से खींचना है डोरी को, और सुर को चेक करते रहना है। ये देखिए, ये खींच के रखना है, ढीला नहीं छोड़ना यहाँ से, और दूसरे हाथ से इसको बीच से गुजारना है और नीचे से खींच के रखना है। बार बार कह रहा हूँ, अगर ढीला छोड़ोगे तो सुर भी ढीला होगा। ये देखिए, इसी तरह गौर से देखिए और वीडियो स्किप मत करें। दूसरे हाथ से पकड़ लेना और डोरी खींच देनी। बहुत सिंपल सा है, खींच के रखनी है एक हाथ और दोबारा इसी तरह गुजारनी है। एक हाथ से खींच के रखनी, गौर से देखने की पूरी आपको समझ आ जाएगी। बहुत आसान तरीका है। इसी तरह आपको ढोल को साफ भी रखना पड़ेगा ताकि इसमें मिट्टी ना जमे, और आपका ढोल इससे शाइन करेगा कपड़ा मारने से। इसकी सफाई का भी ख्याल रखना पड़ता है, इसकी बहुत केयर करनी पड़ती है। अब आपको ढोल सुर करने का तरीका बताएंगे, ये गौर से देखिए। अब आपको बेस बनाने का तरीका बताएंगे।
सुर करने में थोड़ा टाइम लगता है और ये इस साइड पे ज़्यादा ध्यान से करना पड़ता है और बेस बनाने में थोड़ा टाइम लगता है। 5-6 मिनट लगते हैं, ज़्यादा भी नहीं लगता। अगर हमारी वीडियोस आपको पसंद आई तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक भी करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आपके पास हमारी वीडियो पहुँच सके।